श्री वाहे गुरु साहेब जी साथ नाम, श्री वाहे गुरु साहेब जी। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। आज दिन की शुरुआत सारिया संगतां नाल जिहड़ी देश विदेश विच बैठिया हुई टर्बन ट्रैवलर दी स्पिरिचुअल जर्नियां वेखदियां ने, सब नू प्यार भरी सत श्री अकाल ते जी आया नू। सो अज दिन की शुरुआत असी कर रहे हैं हकीमपुर तो जाण वास्ते चक गुरु, जिथे धन धन श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी गए सीगे। उस स्थान हकीमपुर तो तकरीबन 30 किलोमीटर की दूरी पर है। स्थान पर पहुँच के आप जी नू उत्थे दा सारा इतिहास दसांगे। सो अज तुसी दर्शन करोगे 3-3 गुरुद्वारा साहब दे, ते आओ चलो साढ़े नाल तुसी हकीमपुर तो पिंड चक गुरु। ਜਿਸ ਦੀ ਸਿਫਤ ਇਲਾਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦ ਦੀ ਚਾਦਰ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਗੁਰੂ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧੁੱਪ ਕਦੋਂ ਨਿਕਲ ਆਏ ਅਤੇ ਕਦੇ ਛੁੱਪ ਜਾਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਵਕਤ ਚੱਲੇ ਸੀਗੇ ਉਸ ਵਕਤ ਧੁੱਪ ਖਿੜੀ ਸੀਗੀ, ਹੁਣ ਧੁੱਪ ਫਿਰ ਗੁੰਮ। ਹਕੀਮਪੁਰ ਤੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆ ਪੁੱਜਿਆ ਗਿਆ ਉਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਚੱਕ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਸਥਾਨ ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਪਣੀ ਯਾਤਰਾ ਵੱਲ ਇਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਰੁਕੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 3 ਵਾਰੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਮੌਕਿਆਂ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇੱਥੇ ਚਰਨ ਪਏ ਨੇ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਖੂਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਛਪਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈਗੀ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜਿਸ ਵਕਤ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ ਉਸ ਵਕਤ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਛਪਰੀ ਸੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਲਾਬ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪੌਂਡ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਪੁਰਾਤਨ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀ ਛਪਰੀ ਜਾਂ ਤਲਾਬ ਜਿਹੜੇ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਨੈਚੁਰਲ ਸੋਰਸ ਆਫ ਵਾਟਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਰੋਤ ਨੈਚੁਰਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਛੋਟੇ ਤਲਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਲੇਕਿਨ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਦੇ ਯੋਗ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਝ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਉਹ ਡੰਗਰ ਚੜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਬੈਠਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿੱਟੀ 'ਤੇ ਕੱਚੀ ਇੱਟਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਥੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਕ ਪਲਾਹ ਦਾ ਦਰਖਤ, ਉਸ ਥੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਬੈਠਦੇ ਨੇ। ਉਪਰੰਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੇ ਤੋਂ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ। ਇਤਿਹਾਸਕਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਖੂਹ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਲਵਾਏ। ਕੁਝ ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 84 ਖੂਹ ਇਸ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਗਾਏ। ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਮਾਇਆ ਦਾਨ ਅਤੇ ਦਸ਼ਵੰਦ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਖਰਚ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਸਾਰੀ ਮਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੁਕਾਈ ਦੀ ਭਲਾਈ ਵਾਸਤੇ ਧਰਮ ਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਈ, ਐਸਾ ਸਾਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸਦਾ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਜਦ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਆਉਣ ਦਾ ਇੱਥੇ ਮਕਸਦ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਨਗਰ ਵਸਾਉਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਦਾਨ ਸਰੂਪ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ 775 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਉਹ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਾਨ ਹੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਨਗਰ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਇੱਕ ਸੁੰਦਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਭਲਾ ਚੱਕ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪਿੰਡ ਬੰਗੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਚਲੋ ਅੰਦਰ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਇਤਿਹਾਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਕੈਸੀ ਗੁੜਤੀ ਮਿਲੀ ਪਾਲ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ, ਜੂਝਣੇ ਦਾ ਚਾਸੀ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਹਿੰਦ ਨੂੰ, ਜੂਝਣੇ ਦਾ ਚਾਸੀ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਹਿੰਦ ਨੂੰ, ਤੁਸਾਂ ਤਾਰਨ ਜਗ ਨੂੰ ਆਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਤਾਰਨ ਜਗ ਨੂੰ ਆਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਹਾਰੀ ਆਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਹਾਰੀ ਆਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਹਾਰੀ ਆਏ ਪਾਤਸ਼ਾਹ।
माता गुजरी जी के नाँ का जिहड़ा पुरातन खूह जिहदा असीं जिक्र कीता सीगा, आप जी दर्शन कर रहे हैगे उस खूह साहब दे। यह पुरातन खूह थले दी पुरानी इट्टां नाल बनिया हुआ हैगा, उत्ते इहनू चबूतरा बना के ठीक ठाक करके इहदी रख रखाव की गई है। आओ आप जी भी दर्शन करो। तन तन श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी जिस वक्त स्थान पर आए थे तो उन्होंने अपने घोड़े बन्ने सके, तो जिस स्थान पर उन्होंने अपने घोड़े बन्ने किले गढ़ के वह स्थान इतों थोड़ी ही दूर के उत्ते है जिहदा नाम है गुरुद्वारा टहलियाना साहब। आप जी उत्थे भी लैके उहदे भी दर्शन कराने शरण तुम्हारी आए पातशाह जीओ। गुरुद्वारा श्री गुरु पला साहब तो 5 मिनट की दूरी उत्ते जिस स्थान पर असी आ पुजे है, यह वो स्थान है जिथे धन धन श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी ने ट्रैली के खूटियां गढ़ के अपने घोड़ियां बंधन वास्ते इंतजाम किया। उन्होंने जाने तो बाद इतिहास दसदा है कि वह खूटे हरे हो गए तो ट्राली के वृक्ष बन गए। उन 5 वृक्षों में एक वृक्ष जिहड़ा कि हुण इस वक्त सुकया हुआ है मेरे पिछे आप जी दर्शन कर सकते हैं, बाकी 4 वृक्ष ट्राली के वो टुट गए लेकिन उन्होंने हले भी प्रिजर्व करके बचा के रख्या हुआ है। गुरुद्वारा साहब के अंदर एक शीशे की अलमारी है जिदे अंदर वो 4 टाली के तने जड़े ने आप जी दे दर्शन कर सकते हो। तो आओ आप जी उसे दर्शन कराने। जोश हो गए दून सवाए पातशाह जियो, असी शरण तुम्हारी आए पातशाह जियो, असी शरण तुम्हारी आए पातशाह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। आप जी जिस स्थान पर दर्शन कर रहे हो, स्थान है गुरुद्वारा 5 टालियां साहेब पातशाही 9वीं। जिस स्थान पर धन सतगुरु हिंद की चादर सतगुरु श्री गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह इस स्थान पर पहुँचे सन, इस स्थान पर आके सच्चे पातशाह ने 5 घोड़े बन्ने, कीले गड्ढे, समा पैण ते वो कीले हरे होए टालियां दे रूप दे विच। उन्हां दे विचों आप जी पिछे दर्शन कर रहे हो, उसे टालियां की अंश वंश दे विचों टालियां सभायमान हन, कुछ एक टालियां जिहड़ियां शीशे दे अंदर सुरक्षित रखिया गई हैं, संगतां इत्थे दर्शन दारे कर दियां हन और सतगुरां दे इतिहास दे नाल जुड़दियां हन। इन्हां स्थानां ते 2 समागम जिहड़े प्रमुखता दे नाल मनाए जांदे हन, एक है होला महला, दूसरा है धन श्री गुरु अर्जन देव जी सच्चे पातशाह दा शहादत दिहाड़ा। धन धन श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी इस इलाके दे अंदर एक नवां नगर बसाण दी चार लैके आए। जिस वक्त बरसातां दा मौसम आया तो उन्होंने वेख्या कि बरसातां दे विच इस स्थान दे उत्ते बहुत सारा पानी इकट्ठा हो जाता है, धर्म युद्ध वास्ते यह जगह उन्होंने उपयोगी ना लगी, जिस करके कुछ समा बिताने तो बाद वो इतों अगे चाले पा देंगे ने। तो जिस स्थान के उत्ते वो अगे चाले पाते हैं उस स्थान का नाँ हैगा नवा शहर। आओ तुहानू हुण लैके चलने हाँ नवा शहर। जग गुरु तो चल के जिस स्थान के उत्ते धन धन साहब श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी पहुँचते ने, अज असी उस स्थान के उत्ते खलोते है। इस स्थान जग गुरु तो तकरीबन 28 किलोमीटर की दूरी पर है। मेरे पिछे आप जी दर्शन कर रहे हैं और जिस भव्य गुरद्वारा साहब के उस गुरद्वारा श्री मंजी साहब के नाते जाने जाता है। आओ अंदर चलने, पहले मत्था टेक के फिर आप जी ने इतने का इतिहास सरवण करावे। पातशाह जियो, आप वार के आए पातशाह जियो, असी
शरण तुम्हारी आए पातशाह जियो सी, शरण तुम्हारी आए पातशाह। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। गुरद्वारा मंजी साहब श्री गुरु तेग बहादुर साहब महाराज जी की याद में बनया होया है। इत्थे गुरु साहब 6 अगस्त 1675 ईस्वी नूं परिवार समेत आए सन ते 5 महीने 19 दिन इत्थे ठहरे सन ते सिक्खी का प्रचार किया। गुरु साहब के नाल माता गुजर कौर जी, जिन्हों का स्थान भी इत्थे वखरा बनया होया है, मामा कृपाल चंद जी ते होर सिख आए सन। गुरु जी ने इस शहर का नाँ नीवे शहर तो नवा शहर रखिया, जिहड़ा कि अजकल प्रचलित है। अपने इत्थे गुरु तेग बहादुर जी साहब ने एक खूह लाया, जिस दे विचों जल कढ़ के संगतां नूं लंगर तैयार किया जाता सी। संगतां तां इत्थों ही इशनान करदियां सन। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतह। इतिहास दसदा है कि इत्थे एक माई सिक्खी का प्रचार कर रही सी। जद गुरु तेग बहादुर साहब जी इत्थे आंदे ने ते ओ माई आस पास दे पिंडां विचों लोगां नूं इकट्ठा कर गुरु साहब जी की सेवा विच लग जाती है। ए माई माता गुजर कौर जी ते माता नानकी जी दे नाल उन्हां दी भी सेवा करदी है। जद गुरु तेग बहादुर साहब जी इत्थे अपना निवास बनांदे ने कुछ समय लई, ते संगतां इत्थे भी गुरु तेग बहादुर साहब जी नूं आ के मिलदियां ने ते बेनती करदियां ने। गुरु तेग बहादुर साहब जी ने इस स्थान दे उत्ते भी खूह लगाया, जिहड़ा कि अज भी इत्थे मौजूद है। इस खूह दा पानी अज भी लंगर लई वरत्या जांदा है ते पिया जांदा है। ऐसी स्थान दे उत्ते गुरु तेग बहादुर साहब जी ने कुछ समय लई निवास किया ते इलाके दी संगतां नूं नाम बाणी ते प्रभु भगती नाल जोड़िया। जिस स्थान दे उत्ते माता जी इत्थे आके लोगों की सेवा करदे सी, संगतां नूं लंगर छकांदे सी, उस स्थान भी इत्थे नज़दीक मौजूद है। आओ तुहानूं उहदे भी दर्शन कराने। बिखियन स्यों काहे रचे ओ, निमुख न होए उदास, कहो नानक पज हर मना, पर न जम की फास, तर ना पो एओ ही गयो। आओ हम तुहानूं दसने हां कि नवा शहर दा नाम नवा शहर किस तरह पिया। इस स्थान का पुरातन नाम नीवा शहर होया करता सी, क्योंकि यह स्थान समुद्र तल तो थोड़ा नीवा सी ते इत्थे पानी इकट्ठा हुंदा सी, इस करके इस नूं नीवा शहर के नाते जानते सी। ते कालांतर विच हौले हौले इस शहर का नाम नवा शहर के नाँ तो जाणिया जाण लग्या। पयो सूझे नहीं, काल पहुंचियो। नवा शहर तो बाद तन तन साहब श्री गुरु तेग बहादुर जी महाराज सतलुज के कंडे होंदे होंदे पहुँचते ने कीरतपुर साहब। कल आप जी असी कीरतपुर साहब लैके चलेंगे तो उत्थे गुरद्वारा साहब के दर्शन करावे, जिथे कि गुरु तेग बहादुर साहब जी पुजे सके। अज के एपीसोड में आपने 3-3 गुरद्वारा साहब के दर्शन किए, गुरद्वारा गुरु पला साहब, गुरद्वारा टालिया साहब तो गुरद्वारा मंजी साहब। उम्मीद करने हैं तुहानू साडा एपीसोड चंगा लगता होएगा। कल आप जी नाल फिर मिलांगे, तद तक तुसी वेखदे रहो साडी जर्नी, स्पिरिचुअल जर्नी ऑफ द टर्बन ट्रैवलर यात्रा, तन तन श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी, साडे यूट्यूब चैनल द टर्बन ट्रैवलर ते। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। जेड़ा हिंद दी चादर है वो मेरा तेग बहादुर है।